हेलो एवरीवन, दिस साइड साक्षी एंड होप यू ऑल आर डूइंग गुड। सो आज हम करेंगे मेरी रेजिन आर्ट मटेरियल की अनबॉक्सिंग, जो कि मैंने प्लेस की है इंस्टाग्राम पेज दैट इज़ रेजिन आर्ट स्टोर इंडिया। और मैंने बहुत ही ब्यूटीफुल प्रोडक्ट्स इनके परचेज़ किए हैं। मैं आगे भी करती हूँ, लेकिन इस बार मैंने सोचा कि क्यों ना अनबॉक्सिंग की वीडियो बनाई जाए। मैंने प्लेस किए थे कुछ सिलिकॉन के मोल्ड्स, मेटेलिक स्टिकर्स एंड रेजिन। ये है पहले तो बहुत ही क्यूट सा 4 डिज़ाइंस में रेजिन का की चेन मोल्ड। इसके साथ में 2 मैंने शील्ड्स मंगवाई थी, कैलेंडर शीट्स थी मेटेलिक स्टिकर्स की। साथ में 8 इंचेस का अगाते मोल्ड था, बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन में। और ये है एक कैंडल मोल्ड होल्डर। और इसके साथ ही ये है हमारी रेजिन, जो कि है 3:1 की 900 ग्राम्स। और बहुत ही रीज़नेबल प्राइसेस में ये मैंने परचेज़ की है। इसके साथ ही हमारा आता है हार्डनर, जो कि है 300 ग्राम्स में 3:1 में। और ये मैंने कुछ नेकलेस की चेन्स मंगवाई थी फॉर द नेकलेस, और इसकी भी क्वालिटी बहुत अच्छी सी। होप यू लाइक द वीडियो। थैंक यू, बाय बाय।